बहुत बार देखते हैं कि हमारे सीलिंग फ़ैन का कैपेसिटर जो जिसको हम कंडेंसर भी बोलते हैं, वो कभी कभी ख़राब हो जाता है। बहुत बार ऐसा होता है ख़राब हो जाता है। तो वो ख़राब है कि ठीक है, ये कैसे चेक करें, इस वीडियो में ये आप लोग सीख जाइए। तो सबसे पहले हमको एक डिजिटल मल्टीमीटर लेना होगा और उसको 2000 के रेंज में रखना होगा, जो कि 2 मेगा ओम्स भी बोलते हैं। उसके बाद देखिए, जब हम इसका एक मल्टीमीटर का ब्लैक प्रोब किसी भी एक वायर में और रेड प्रोब दूसरे वायर में लगाते हैं, तो इस तरह चार्ज होगा। इस तरह चार्ज होगा और चार्ज होते होते एक टाइम ऐसा आएगा जब ये ओपन हो जाएगा। लेकिन अगर हम यही टेस्ट एक ख़राब कैपेसिटर में करें, तो वो देखिए, ये रीडिंग आएगा लेकिन रीडिंग एक ही जगह पर रहेगा और रीडिंग स्टॉप नहीं होगा और वन नहीं होगा। इसका मतलब ये ख़राब है।